धीरे धीरे काम की बेहतरी कम होती गई और रोज रोज नई गड़बड़े होती अकाउंट्स में। रणदीप भी करता तो क्या, इसी वजह से रणदीप को उसे नौकरी से हटाना पड़ा। इस उम्र में कोई नई नौकरी भी नहीं मिल रही थी अकाउंटेंट को, और खर्चे पूरे घर के ही थे। उसने इस बोझ में खुदकुशी करना बेहतर समझा। जो हुआ उसमें किसी की गलती नहीं थी। कौन सही था कौन गलत, यह सोचने का वक्त अब किसी के पास नहीं था। अगर कुछ था तो बस वो टाइपराइटर, जिसे कल ही खरीदते वक्त मनोज शर्मा को दुकानदार ने कहा था, अरे ले जाइए, बस काफी पुराना एंटीक है ना, तो इसके 3 बटन काम नहीं करते, E, N और D।